अग्गी बग्गी मेरा घोड़ा जो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ना करे उसके आगे का कमेंट में पढ़ लीजिए। और गाइस इसके साथ मैं आपके लिए लेके आया हूँ न्यू गन साउंड। और अभी अभी आप सुनिए थोड़े साउंड गन के। तो गाइस ये था अपनी एम10 और M1 का साउंड। और गाइस मैं आपको अभी सुनाने जा रहा हूँ अपनी AR एमो का साउंड। गाइस मैं आपको सिर्फ 3 सुनाऊंगा, M10 और स्नाइपर और AR तो सुना दिया। तो गाइस अभी आप सुनिए AR की VSS X और M4A1 का। गाइस आपको इन दोनों के गन साउंड थोड़ा अच्छे नहीं आए शायद से गरीना का गाइस कोई ग्लिच है। तो गाइस अभी अपन चलते हैं लास्ट दो जिनका नाम है डब्ल्यू और M2 भी। गाइस इनका मैंने थोड़ा अच्छा एडिट करा है। गाइस ये पूरी वीडियो देख के आप समझ गए होंगे मैंने एडिट करा है। तो गाइस अभी हम देखेंगे M1 और M2 भी का। गाइस आप इस साउंड को कहीं यूज़ कर सकते हैं तो सुनो सुनो बोलो, सुनो भाई सुनो। गाइस अब आप समझ गए होंगे मैंने क्या करा। और गाइस कमेंट में आपको कहना चाहूँगा सॉरी मैंने गाली चढ़ाई। पर गाइस आप ऐसे लाइक नहीं करेंगे तो लाइक जरूर से कर देना। और ये वीडियो मैंने एडिट करी थी क्योंकि गाइस ये सिर्फ एक मजाक था भाई, मजाक ऐसे बोलता था जैसे हमने कभी चुटकुले सुने ही नहीं हो। बाय। अब गाइस अब हम मिलते हैं अगली न्यू कोई फनी या चैलेंजिंग वीडियो में। तब तक लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना।